हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक फिर से लॉन्ग वीडियो में। आज हम लोग जा रहे हैं मुंबई, ट्रेन में बैठे हैं तो आपको जर्नी पता चलेगी। मैं दिखाऊंगा आपको पूरी जर्नी, आगे देखते चलिए। गाइस खाना आ चुका है, आपको बताता हूँ खाने में क्या क्या। ये टिक्की है, सैंडविच है और ये पेपर सेव और ये इसके अंदर पता नहीं क्या खोल के बता दो। और ये चाय बनाने की कचौड़ी है। तो गाइस चलो खाना टेस्ट करते हैं। पहले मैं सैंडविच खाऊंगा। सैंडविच कुछ ऐसी ही है, चलो इसको ओपन करते हैं। इसके अंदर की फीलिंग्स अच्छा है टेस्ट में। अभी यार कचौड़ी टेस्ट करके बताता हूँ आपको। ये कचौड़ी है, अंदर की फीलिंग्स ही नहीं बिल्कुल भी। टेस्ट अच्छा नहीं है इसका, सैंडविच अच्छी थी। और अभी ये बच्ची टिक्की और ये सेव, इसको बाद में खाऊंगा मैं। लेट्स मेक टी विथ मी, ठीक है? लेट्स ओपन इट। ऋतुजा, मैं ट्रेन में हूँ सर। इसके हाँ मैं ट्रेन में हूँ, इसके लिए आवाज़ करता है। ऋतुजा करके नाम है। इसके अंदर सामान क्या क्या निकला है। नोवा डेयरी क्रीम एंड दिस इज रिफाइंड शुगर एंड दिस इज चाय सर वो पत्ती। आपका मेल उन्हीं को चलो गया इसको रहेगा। पहले इसके अंदर डिप करते हैं। पहले सर, शुगर भी ऐड मैं करेंगे। कौन सा आपका कंपनी क्या बना रहा है रिफाइंड शुगर है गाइस ये। सर? अच्छा है रिफाइंड। ज़्यादा मीठी नहीं कर रहा है मेरे को चाय। मेरे को शक्कर देना है ना, सबके पास है। भूल गए मतलब सर, इतना याद नहीं है। क्या होता है कि बहुत सारे लेट्स ओके चलो बराबर है सर। ये मिलते बनाने के बाद। इसके अंदर ये दूध का पाउडर भी डालना है गाइस, मैं भूल गया था इसको। अभी तक कोई नहीं, पहले शक्कर ही डाल दिया मैंने। नो प्रॉब्लम। मैं इसको हिलाऊं। हाँ मिक्स कर। चाय का कलर इतना ख़राब आ रहा है, आप लोगों को दिखाता हूँ। तो गाइस चाय को टेस्ट करते हैं, चलो। छी, बहुत गंदा टेस्ट है चाय का, पता नहीं किससे आ रहा है, बट चाय अच्छी नहीं। कुछ बात नहीं, कभी कभी एडजस्ट कर लेना पड़ता है। गाइस अभी वडोदरा जंक्शन आया है। हाय गाइस, अभी मैं वॉशरूम में आया हूँ, आप लोगों को वॉशरूम दिखा दो। ये वॉश बेसिन है, ये डोर है और यहाँ पर ये टॉयलेट है, ये सब चीज़ें। अभी मैं टॉयलेट करने आया था तो सोचा आप लोगों को भी दिखाई देता, तो चलो अभी चलते सीट पर। सो गाइस अभी स्टेशन आया है भरूच जंक्शन। बाहर के नज़ारे देख रहा हूँ गाइस मैं। मैं आज रिटर्न तो गाइस अभी रात हो चुकी है और 2 आवर्स ही बचे हैं जर्नी एंड होने में। तो अभी 2 आवर्स भी निकल जाएंगे, फिर हम लोग पहुंच जाएंगे मुंबई। और मैं बीच में गैप ले लेके वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको सब अच्छे से दिखे और ज़्यादा लंबी वीडियो ना हो पाए, इसीलिए। तो अभी चलो आपको मिलते हैं जब खाना आएगा जब। सो गाइस अभी खाना आ चुका है, चलो आपको दिखाता हूँ खाने में क्या क्या। ये है दही, चपाती और ये तीनों बॉक्स में आपको दिखाता हूँ क्या है। एक कंटेनर में चावल है, एक में गोश्त का सालन है और एक कंटेनर में दाल है। गाइस चलो खाना टेस्ट कर दे, एक करके आपको टेस्ट बता दे। गाइस मैं भी टेस्ट करने जा रहा हूँ दाल चावल।
अच्छा है। अभी मेरी बहन से इसका टेस्ट पूछते हैं। देखो दाल चावल कैसा लगा। दाल चावल बेस्ट। अभी रोटी के साथ चिकन खाते हैं। चलो ओपन करके मिलते। चलो गाइस टेस्ट करते हैं। चिकन का सालन था गाइस, ये गोश्त का नहीं। तूने मेरे से बात किया ना तो मैंने क्या बोली, मैं आपको बोली उसको चिकन अच्छा है, तो बोलता मेरे पास दाल भी बेस्ट है। इतना ही आता गाइस। अभी आपको मिलते हैं जब घर पहुंच जाएंगे। गाइस अभी आइसक्रीम आई है। गाइस हम लोग मुंबई सेंट्रल पहुंच चुके हैं, अभी जा रहे हैं घर पे। आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।